हेलो जी। हेलो। आपके घर में गोदरेज इओन रेफ्रिजरेटर है ना? उसमें 35 वेंट्स है ना? यस। मतलब हर चीज हर तरफ से कूल हो जाती है ना? यस। क्या मैं उसमें कुछ रख सकता हूँ? ओके। थैंक यू। इनको रखिए ना, सर से पांव तक बराबर कूल हो जाएंगी। अरे सासू माँ आइए ना। नया गोदरेज इओन विद कूल शार टेक्नोलॉजी। इसके 35 वेंट्स हर चीज को हर तरफ से कूल रखें। ये फ्रिज नहीं ले सकता था बेवकूफ।